शोबिस की दुनिया में इस्लाम कबूल करने वाले आठ शख्सियात के बारे में आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे किस तरह से वो शोबिस की रंगीन रातों को छोड़कर इस्लाम के दायरे में आए दोस्तों मैं हूं फहद मुस्तफा और आप देख रहे हैं फादीज इन्फो यूट्यूब चैनल अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ऑल पे कर दे ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपके पास टाइम ऐसी पहुँचती रहे आरिश कुलूब कारा शेंडो ओल कॉलर ने इस्लाम कबूल करने का ऐलान किया है उन्नीस सौ नब्बे की दिहाई में अपने गीत नथिंग कम्प्यूटर टू यू से शोहरत की बुलंदियों तक पहुँचने वाली फनकारा का कहना है की उन्होंने अपना नाम तब्दील करके शोहदा रख लिया है ट्विटर पर अपने पैगाम में उन्होंने हौसला अफजाई पर अपने साथी मुसलमानों का शुक्रिया अदा किया है और अजान देते हुए अपनी वीडियो भी जारी की है शेख डॉक्टर उमर खादरी ने एक वीडियो जारी की थी जिसमें गुलूकारा ने इस्लाम कबूल करने के बारे में बताया था मारूफ बरतानवी ग्बर ने दिसंबर 1977 में इस्लाम कबूल किया और सन 1978 में बाजाबता तौर पर अपना नाम तब्दील करते हुए यूसुफ इस्लाम रख लिया था सन उन्नीस में उन्होंने अपने फलाई कामों का चंदा इकट्ठा करने के लिए तमाम गिटार फरोख कर दिए और मौसीकी ऐसी दूर हो गए तहम सन दो में उनकी मौसीकी में दोबारा वापसी हो गई और 28 साल के बाद उनका पहला एल्बम एन अदर कप रिलीज हुआ था क्रिस्टन बेकर जर्मन टीवी स्टार मेजबान बेकर का शुमार इस्लाम कबूल करने वाले मारूफ जर्मन शख्सियात में होता है सन उन्नीस में उनकी मुलाकात इमरान खान से हुई जिन्होंने उनको इस्लाम से मुतारफ करवाया इस दौरान उन्होंने पाकिस्तान का भी दौरा किया और तीन साल गौर फिकर और मुताले के बाद सन में बा इस्लाम कबूल किया लोरिन बूथ लोरिन बूथ बरतानवी ब्रॉडकास्टर सहाफी और इंसानी वो सबक बरतानवी वजी अजम की अहलिया शेरी की सोतेली बहन है उन्होंने सन 2010 में एक मुसलमान सुहेल अहमद से शादी के बाद इस्लाम कबूल किया था अक्टूबर 2010 में इस्लामी चैनल के आलमी अमन और इतिहाद की तकरीब में हिजाब पहनकर आई थी और उनका कहना था की फलस्ती में बतौर रिपोर्टर के तजुर्बात ने उनके शौर को जगाया डी यू शिपिल अमरीकी कॉमेडी अदाकार प्रोड्यूसर डी यू शिपिल ने सन उन्नीस में इस्लाम कबूल किया था उन्होंने सन 2005 में टाइम मैगजीन को बताया था कि मैं आम तौर पर मजहब के बारे में आवाम से बात नहीं करता क्योंकि मैं नहीं चाहता की मुझे या मेरी गलतियों को इस खूबसूरती के साथ जोड़ा जाए और मेरे ख्याल में ये खूबसूरत है अगर आप सही अंदाज़े में सीखते हैं तो ए आर रहमान अब हम बात करेंगे भारतीय मौसी एआर ए आर रहमान के बारे में ए आर रहमान का शुमार इंडिया के कामयाब तरीन मौसी में होता है उनका जन्म हिंदू घराने में हुआ था और बाद में उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने अपना नाम ए एस दिलीप कुमार से अल्लाह रखा रहमान रख लिया था तहम उन्हें ए आर रहमान से जाना जाता है लेकिन नाजरीन आपको ये वीडियो अच्छी लगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो शेयर करना कमेंट करना मत भूलिएगा मिलेंगे किसी और वीडियो में